बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, देसी व्लॉग 88 पर हाजिर है एक नई और शॉर्ट सी वीडियो पर। बात करेंगे भाई फर्टिलाइज़र के हवाले से। मकई की फसल को फर्टिलाइज़र देने आए हैं। तो ये आगे जो दिख रहा है यही इसके तो का मालिक है, लोता मालिक है वारिस है। अभी हमारा डॉक्टर भी है, चाइना की तरफ जाने वाला है, तो MBBS डॉक्टर भी है। बात करेंगे मकई की फसल के हवाले से। मकई की फसल काफ़ी हद तक पक चुकी है। पक तो नहीं चुकी है, लेकिन बहरहाल बारिशों की वजह से हमारे जितने भी खेत जो है ये बारिश पर इंहिसार करते हैं। क्योंकि अगर रेन ज़्यादा होगी तो बिलावल भुट्टो वाली बात है, ज़्यादा बारिश होगी तो ज़्यादा फसल होगी, ज़्यादा बारिश अब ज़्यादा फसल पानी आएगा तो ज़्यादा फसल होगी। तो अभी बात यही है कि ये जो मकई की फसल है इसको फर्टिलाइज़र देने का टाइम आ चुका है। ये जो नीचे देख रहे हैं इसको हम पुश्तो में मोट कहते हैं, इसको पता नहीं उर्दू में क्या फसल कहेंगे। लेकिन अभी जो मकई की फसल को हम फर्टिलाइज़र देने आए हैं, फर्टिलाइज़र काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है, बस ये लास्ट बिट पड़ा है। तो ये वाला जो खेत है छोटा सा इसको देना है, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है, जिसकी जो फसल है वो थोड़ी सी कमज़ोर है इस कम्पेयर टू जो अदर खेत है, अदर फील्ड है। बहरहाल व्लॉग वीडियो थी आज की शॉर्ट। उम्मीद है आप लोग को आज की शॉर्ट व्लॉग पसंद आई होगी। अगर व्लॉग वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आने वाली जितनी भी नई वीडियो हो, व्लॉग वीडियो हो, आप लोग को इसी चैनल से चलते चलो बर वक्त मिल सके।